हाय दोस्तों, कैसे हो आप लोग। उम्मीद करता हूँ आप अच्छे ही होंगे। आज के टॉपिक में बताने वाला हूँ ऐसी बात जो केवल आपने सोची ही होगी, की नहीं होगी। अगर की है तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखें। आज मैंने फ़ोन लगाया तो मैंने ये सोचा कि यार फ़ोन फुल हो जाए और अलार्म बजे, तो ये मैंने सोचा तो मेरे मन में आया यार इस पे वीडियो बनानी चाहिए। तो इसी थॉट के साथ मैं आज वीडियो बनाने वाला हूँ। इस वीडियो में मैं बताऊँगा कि कैसे फ़ोन फुल होते ही हमें अलार्म का टोन बजेगा, जिससे हमें पता चल जाएगा कि हमारा फ़ोन फुल हो चुका है। तो हम अपने फ़ोन को हटा सकते हैं। वीडियो को स्किप ना करें और वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब, जो कैपिटल में नीचे लिखा है रेड कलर में सब्सक्राइब, उसको प्रेस करें और बेल आइकन ऑल कर दें, ताकि मेरी हर वीडियो की आने वाली नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंच सके। तो चलिए शुरू करते हैं। जैसा कि मैंने आपको बताया कि फ़ोन फुल हो जाए और हमें अलार्म सुनाई दे, तो उसके लिए हम चलते हैं एप्लीकेशन की ओर। तो एप्लीकेशन करते हैं हम ऑन। उससे पहले हम देखेंगे कि हमारा ये एप्लीकेशन ऑन हो रहा है। हमें इंग्लिश बता दे देंगे, इसमें इंग्लिश टैप कर देंगे इंग्लिश और ओके कर देंगे। उसके बाद हमें ये आइकन दिखाई देगा, इसके ऊपर टून, इसका जो सिंबल है देख करके समझ में आ रहा होगा आपको, कनेक्ट द चार्जर। इट विल बी स्टार्ट ऑटोमेटिकली व्हेन यू चार्ज आई इज़ कनेक्टेड। तो इसमें नेक्स्ट कर देंगे, फिर नेक्स्ट कर देंगे और फिर नेक्स्ट स्टार्ट कर देंगे। स्टार्ट करने के बाद हमें ऐसा कुछ दिखाई देगा, उसके पहले नेक्स्ट कर देंगे। नेक्स्ट करने के बाद हम ओके कर देंगे। ओके करने के बाद टू सिलेक्ट अलार्म टून फ्रॉम स्टोरेज, तो हम यहाँ से ओके कर देंगे। आप यहाँ से आप यहाँ से टोन सेलेक्ट कैसे करेंगे। सबसे पहले आप सेटिंग पे जाएंगे। सेटिंग पे जाने के बाद डिफ़ॉल्ट टोन पे जाएंगे। टोन पे जाने के बाद आप अपनी मर्ज़ी से टोन सेलेक्ट कर सकते हैं। यहाँ पे मेरे फ़ोन में जितनी भी टोन है वो सब दिखाई देगी। ये सब मैं इसमें से कोई एक टोन लगा देता हूँ। तो यहाँ पे ये वाली टोन लगा देता हूँ। टोन लगा के मैं बैक करता हूँ, तो आपके पास फ़ोन में ये टोन लग चुकी होगी। और आप चाहते हैं कि आपका फ़ोन वाइब्रेट भी हो, तो आपका फ़ोन वाइब्रेट के लिए भी कर सकते हैं। आप यहाँ से वाइब्रेट ऑन कर सकते हैं और वॉल्यूम वगैरह भी आप बढ़ा सकते हैं, घटा सकते हैं। अब मैं यहाँ पे फुल कर देता हूँ और आप यहाँ से देख सकते हैं नोटिफाई लेवल। तो आप इसके ऊपर क्लिक करके आप ये भी दे सकते हैं कि कितना मतलब बैटरी का लेवल हो तब ये हमें नोटिफिकेशन दे। तो उसके लिए हम 99% कर देंगे, तो उसके लिए डन कर देंगे। डन करने के बाद आप इसका लिंक मेरे डिस्क्रिप्शन में दे रखा है मैंने, आप वहाँ से भी डाउनलोड कर सकते हैं। और इसको डाउनलोड करने का तरीका बताता हूँ मैं। सबसे पहले आप प्ले स्टोर पे हम सर्च करेंगे बैटरी 100% अलार्म। तो हम इसको जब सर्च कर देंगे तो सर्च करते ही हमारे सामने ये आइकन दिखाई देगा। यहाँ से हम डाउनलोड कर देंगे। मैंने डाउनलोड कर रखा है, इसलिए मेरे में ओपन दिखा रहा है। आपके में इंस्टॉल दिखाएगा, तो आप इंस्टॉल कर लीजिए। उसके बाद जैसे मैंने आपको बताया उसी तरह से फॉलो करके इसको जो है आप कर सकते हैं इंस्टॉल। उसके बाद आपके 100% गारंटी है कि ये काम करेगा।